जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल स्टूडेंट स्टडी प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, टाइपिंग टेस्ट का ये डे 7 है। इसके पहले हमने 6 वीडियो में आपको अपर रो, बॉटम रो और मिडिल रो के सारे कीज़ के बारे में बता दिए थे। साथ ही दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा किस प्रकार से आप सारे कीज़ का इस्तेमाल करके वर्ड्स को टाइप कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपका पूरा का पूरा जो कीज़ है आप क्लियर जान गए हैं तो आप आसानी से सारे कीज़ को टाइप करके वर्ड बना सकते हैं। तो कुछ वर्ड मैं आपको दे दूं यहाँ दोस्तों, जैसे कि HAND हैंड, स्पेस स्मॉल, SMALL स्मॉल, उसके बाद हो जाएंगे चेस्ट, उसके बाद कुछ वर्ड है जैसे वेरी, उसके बाद हमारा हैन हो जाएगा, उसके बाद पेन हो जाएगा, उसके बाद हो जाएगा टाइम, उसके बाद राइट हो जाएगा, उसके बाद जेब्रा कर सकते हैं, उसके बाद जैसे कि आप लेजी कर सकते हैं, इसमें जेड का भी इस्तेमाल हो रहा है। उसके बाद एक्स-रे कर सकते हैं आप, एक्स-रे। इसके बाद आप कर सकते हैं जैसे कि अपॉन। इसके बाद कुछ वर्ड और है सन, जैसे पेट हो सकता है। उसके बाद हैबिट भी कर सकते हैं। इसके बाद आप कटर कर सकते हैं। इसके बाद जैसे कि आप यहाँ पर रिक्वायर कर सकते हैं, बिफोर कर सकते हैं, जैसे कि कुछ और वर्ड है जैसे कर्टेन। कुछ और वर्ड ले लेते हैं यहाँ पर वैन। इसके बाद आप कुछ और वर्ड जैसे कि यहाँ पर आप कॉलेज कर सकते हैं, स्कूल कर सकते हैं। इसके बाद और कर सकते हैं अर्न्स कर सकते हैं। और कुछ वर्ड ले ले, मेन ले लेते हैं, वुमेन ले लेते हैं, विलेज कर सकते हैं, जिसमें नीचे का की इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर कुछ वर्ड्स ऐसे बता दिए गए हैं आप सभी को, जिसका आप इस्तेमाल करके आप यहाँ पर जो है सारे कीज़ का प्रैक्टिस कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों, मैं बता दूं, इसका इस्तेमाल के साथ साथ आप खुद से भी जो है कुछ अपने खुद से वर्ड बना करके आप यहाँ टाइपिंग कर सकते हैं। इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। साथ ही दोस्तों, इसका करना क्या है आप सभी को, इसका कम से कम आपको 10 सेट ट्राई करने हैं। इसका कम से कम आप सभी को यहाँ पर 10 सेट को ट्राई करना है, ताकि आपका यहाँ जो प्रैक्टिस है वो पूरी तरीके से क्लियर हो जाए। साथ ही दोस्तों, कुछ जो वर्ड मैं बता दूं आप सभी को, जिसका प्रैक्टिस 10 सेट करने के बाद आप कर सकते हैं। तो आप देखिए यहाँ पर ये कर सकते हैं, एक क्विक ब्राउन फॉक्स जंप्स अपॉन राइट ओवर द लेजी डॉग। इससे क्या होगा दोस्तों कि आपका सारा जो यहाँ पर कीज़ है इसका आप इस्तेमाल कर पाएंगे। तो दोस्तों, यहाँ देखिए आपका इसमें सारा का सारा कीज़ इस्तेमाल हो चुका है। इसके माध्यम से आप पूरे कीज़ पर जो है ट्राई कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।